ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕਿਸ ਕਰਮ ਨਾ ਜਾਣਾ ਸਾਰ ਨਾ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀ ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ ਕਬੀਰ ਮਰਤਾ ਮਰਤਾ ਜਗ ਮੂਆ ਮਰ ਪੇ ਨ ਜਾਣਿਆ ਕੋਏ ਐਸੀ ਮਰਨੀ ਜੋ ਮਰੈ ਬਹੁਰ ਨ ਮਰਨਾ ਹੋਏ ਕਬੀਰ ਜਿਸ ਮਰਨੇ ਤੇ ਜਗ ਡਰੈ ਮੇਰੇ ਮਨ ਆਨੰਦ ਮਰਨੇ ਹੀ ਤੇ ਪਾਈਐ ਪੂਰਨ ਪਰਮਾਨੰਦ ਗਗਨ ਦਮਾਮਾ ਬਾਜਿਓ ਪਰਿਓ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਘਾਓ ਖੇਤ ਜੋ ਮਾਂਡਿਓ ਸੂਰਮਾ ਆਪ ਜੂਜਨ ਕੋ ਦਾਓ ਸੂਰਾ ਸੋ ਪਹਿਚਾਨੀਐ ਜੋ ਲੜੈ ਦੀਨ ਕੇਤ ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕੱਟ ਮਰੈ ਕਬੂ ਨਾ ਛਾਡੈ ਖੇਤ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਪੰਥ ਦੇ ਵਾਲੇ ਸਰਬੰਸ ਦਾਨੀ ਚੋਜੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਰਸਨਾ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣ ਤੋਂ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਸਭ ਨੂੰ ਹੀ ਫਤਿਹ ਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ, ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ, ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ, ਟਿਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਮੁੱਚੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ, ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਉਸਦਾ ਵੀ ਅਤੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਬਿੰਦੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਉਸਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਭਰਿਆ ਇਤਿਹਾਸ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਲਈ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਆਪ ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ੋ, ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ ਕੇ, ਬਲ ਬੁੱਧੀ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਹਾੜੇ ਬਲਕਿ 6 ਪੋਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 13 ਪੋਹ ਤੱਕ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੈਂਕੜੇ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿਰਜ ਗਿਆ। ਧੰਨ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਚਨ ਕਹੇ ਸਨ, ਪੰਥ ਵਸੇ ਮੈਂ ਉਜੜਾ ਮਨ ਚਾਓ ਘਨੇਰਾ, ਫਿਰ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਕਿ ਇਨ ਪੁੱਤਰਨ ਕੇ ਸੀਸ ਪਰ ਵਾਰ ਦੀਏ ਸੁੱਤ ਚਾਰ, ਚਾਰ ਮੂਹੇ ਤੋਂ ਕਿਹਾ ਪਿਆ ਜੀਵਤ ਲੱਖ ਹਜ਼ਾਰ, ਫਿਰ ਇਹ ਬਚਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸਵਾ ਲੱਖ ਸੇ ਏਕ ਲੜਾਓ ਤਬੈ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਕਹਾਉ। ਇਹਨਾਂ ਬਚਨਾਂ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ 40 ਕੁ ਮਿੰਟ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਆਪ ਸਾਰੇ ਹੀ ਵਾਕਵੋ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਰਿਪੀਟ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਸੰਥਿਆ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੋਇਆ ਸੰਦੇਸ਼, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਸਿੱਖੀ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੋਇਆ ਨਿਤਨੇਮ, ਰਹਿਤ ਖੰਡੇ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਦਾਤ, ਇਹਨਾਂ ਦਾਤਾਂ ਵੱਲ ਸਾਡਾ ਧਿਆਨ ਚੱਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ, ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਹੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਾਬਾਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਪੁੱਤ ਸਪੁੱਤ ਕਰੇਨ, ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਆਓ ਗੁਰੂ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ। 6 ਪੋਹ ਨੂੰ, 6 ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਕਿੰਨੀ ਠੰਡ ਹੈ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੁਰੂਕੀਆਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਕੋਈ ਹੀਟਰ ਲਿਆ ਰਿਹਾ ਹੈ,
कोई बालन ले आ रहा है कि इस सर्दी दे विच असीं अपने अकीदे ते अड़े रहिए टिके रहिए ते दूसरा पासा तको कि जदों कलगीधर पातशाह जी ने आनंदगढ़ के किले दे विच गुरु के सिखां सिंघां बहादुरां जोधियां नूं ये सबक पढ़ाया संदेश दिता उपदेश बख्शिया कि गुरु के खालसा जी एक गल नूं हमेशा याद रखियो ये युद्ध की नीति है कि युद्ध लड़दे आ संघर्ष करदे आ कदे भी जिउंदे जी दुश्मन के हाथ नहीं आना कदे वेखना नहीं कि फौज किन्नी है किदे नाल साडा मुकाबला है तुसीं ये मन विच ख्याल रखना है कि अकाल पुरख की ऐसी कृपा है जिहदी कृपा दे नाल खालसा साजिया गया है क्योंकि महाराज का हुक्म है खालसा अकाल पुरख की फौज ये किसी राजे की फौज नहीं राजे दियां फौजां हार जांदियां ने तुसीं हारना नहीं क्योंकि प्रगटियो खालसा परमात्मा की मौज परमात्मा की मौज नाल ये खालसा प्रगट होया तुसीं डरना नहीं बल्कि युद्ध मैदान विच सनमुख धर्म की खातर जुल्म नूं खत्म करन की खातर लड़के शहादतां पा देनियां वैरी नूं सोधना है ते पुरजा पुरजा कटा के भावें शहीद हो जाओ गुरु दर विच प्रवान होवांगे ये सिख्या दित्ती गई सी जदों बार बार औरंगजेब दे एलचियां ने पहाड़ी राजियां ने ये बेनतियां कीतियां कि तुसी नंदगढ़ दा किला छड़ जाओ नंदपुरी छड़ जाओ जिथे मर्जी रहो पर सतगुरु पातशाह जी ने कहा नहीं इस किले विच रह के युद्ध लड़ांगे सतगुरु पातशाह जी सारे ही धर्मां दा सत्कार करदे सन इसलिए उन्होंने दुश्मन नूं भी पता सी फिर अपने धर्म की आड़ लैके कुरान दियां कसमां खा के सगन्ना खा के पत्र लिखिया जिदे विच पहाड़ी राजियां ने गऊ दियां आटे दियां गऊआं बना के थाल विच सजा के नाल सवां खा के सतगुरु जी नाल प्रण कीता आ जिहड़े गुरमुख भाई पिछे थालियां वजा रहे आ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਵਿਗੜ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਦਲ ਲਓ ਤੇ ਜਾਂ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਅੱਜ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਹਾਨ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਲਈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਮਦਰਦੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਦਰ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆ ਥਾਲੀਆਂ ਖੜਕਾਉਣੀਆਂ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਢੋਲਕੀਆਂ ਵਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ सारी संगत नेड़ दी संगत नूं भी गुरमुखां नूं बेनती है कि बड़े प्यार दे नाल इन्हां नूं समझा लिया जावे सारी संगत गज के आखो सतनाम श्री वाहिगुरु जी जदों ये पत्रकावां मिलियां गुरु के सिंघां ने कहा महाराज हुण ते आपां नूं किला छड जाणा चाहीदा माता जी दा सहारा लिया माता गुजर कौर जी दा माता जी ने भी कहा पुत्तर आपां किधरे भी जाके रह सकदे आ अठ महीने तो घेरा पिया होया राशन पानी बंद है फिर सतगुरु ने कहा जिवें तुहाड़ी मौज है सतगुरु पातशाह जी ने किला छड़ दिता जिहड़ी छे ते सत पोह दी रात सी उस नूं किला छड्डिया पर निमक हरामी इन्हां लोकां ने अकिरत कण लोकां ने विश्वासघात लोकां ने सतगुरु दे इस दल दे परिवार दे उपर फिर भी हमला कर दिता युद्ध करदे गुरु के खालसे ने इथों कूच किया ते फिर सतगुरु पातशाह जी सरसा ते पहुंचदे ने सरसा ते पहुंचदिआं तक बड़े युद्ध होए बड़े मुकाबले होए जिहदे विच भाई उदय सिंह भाई बचित्र सिंह साहिबजादा अजीत सिंह इन्हां दी अगवाई विच जत्थिआं ने बड़े भारी मुकाबले कीते ने सतगुरु मैं संखेप विच बेनती करांगा क्योंकि समें दे अंदर रहना सतगुरु पातशाह जी सरसा ते पहुंचे ने क्योंकि बरसात पै रही थी बरसात करके जिहड़ी नदी सरसा सी वह भी नको नक भरी ते बड़ी तेज वेग दे नाल वग रही थी पर गुरु के खालसे ने जो किदा कीता सी बहुत सारे गुरु के सिखा ने कलगीधर पातशाह जी ने उस नदी विच घोड़े ठिल दिते उस नदी नूं पार किया पर बहुत सारे जिहड़े गुरु के योधे सन उस नदी की भेट भी चढ़ गए सो जदों नदी पार कीती ते पिछले पासे युद्ध भी हो रहा है नदी पार करदे अमृत वेला हो गया
गुरु पातशाह जी ने सानू बहुत वड्डा इत्थे सबक दिता है। गुरु खालसा जी नितनेम करो, आसा जी दी वार दे कीर्तन करो, बल्कि सतगुरु पातशाह जी ने आप नितनेम किया, आप ही आसा जी दी वार दा कीर्तन भी किया। महाराज ने किहो जिहा सानू उपदेश बख्शिया है कि बहाना नहीं बनाउणा कि साडे ते वक्त माड़ा है, साडे ते इहो जिहा समा आ गया कि असीं नितनेम नहीं कर सकते। इदू समा हो सकता है वस्त्र भिजे हुए नदी दे विच दी लंघ के आए, पिछे फौजां चढ़ियां होईयां, ते सतगुरु पातशाह जी खुले समान विच दीवान सजा के नितनेम करते ने। रहो विचार, दिन छिपदे नूं सतगुरु पातशाह जी चमकौर पहुंचते ने। चमकौर एक बाग दे विच डेरा लाया, ते चमकौर दे लोग सतगुरु तो इन्ने बलहार सन कि यह गरीबां दा लताड़े हुए लोगों का मसीहा है। इन्नी हमदर्दी रखते सी, उन्हें कहा सतगुरु पातशाह जी तुसी साडे लई बहुत कुछ किया, सानू स्वय माण बख्शिया, जिंदगी जीवन का ढंग दसिया, लताड़ियां हुई कौमां नू आप जी ने छाती नाल लाया, खंडे का अमृत सजा के सब नू तुसी खालसा रूप दिता है। असी तुहाडा देर नहीं दे सकते। ते फिर इस इत्थे ही पिंड दे वसनीक एक जिमीदार ने, जिसने पशुओं वास्ते माल डंगर वास्ते तूड़ी पट्ठा रखने वास्ते बड़ी वड्डी खुली हवेली बनाई हुई सी, कुछ रहन दे कमरे भी बनाए हुए सन, इस बुद्धी राम ने, इहदा नाम सी बुद्धी राम, इहने आके सतगुरु के चरणों में बेनती की, महाराज जी आप जी के चरणों में बेनती है, आप जी की जिवें रजा होवे जे कृपा करो तो इस गढ़ी नूं वरत लो। इत्थे भुलेखा नहीं खाना कि गढ़ी कोई किला सी, गढ़ी एक हवेली सी जिहदियां कंधां काफ़ी मोटियां ते उच्चियां सन, बड़ी खुली सी, ते जिहड़ा दरवाजा सी वो जिवें आपां किसी पार्क दे विच सैर करन जांदे आ ना, उहदे दरवाजे हुंदे आ कि उहदे विच कोई कुत्ता ना वड़ सके, कोई पशु ना वड़ सके, से उस वास्ते वह टेढ़ी कंध सी, उहदी बड़ा उच्चा दरवाजा सी। सतगुरु पातशाह जी ने वह गढ़ी मल्ली, अपने सूरवीर बहादुरां नूं ड्यूटियां दित्तियां कि इस तरह दियां तुसीं सेवा निभाउणी है, युद्ध का सारा इंतजाम किया। सतगुरु पातशाह जी ने जत्थे बनाए, अगवाई बख्शी, ते फिर रात दे विश्राम तो बाद दिन चढ़दे नूं वजीद खां दियां फौजां ने ढंडोरा पिटिया। जे गुरु गोबिंद सिंह महाराज अपने आप नूं पेश कर देवे तां इहदे ते कोई वार नहीं होवेगा, कोई तशद्दुद नहीं होवेगा, इहदी जान बख्श दित्ती जावेगी। सतगुरु दियां फौजां ने, सतगुरु जी ने यह ढंडोरा सुनिया, ते जवाब पता किवें दित्ता? सतगुरु पातशाह जी ने तीरां दा मीह वरा के जवाब दिता कि असीं ते इस काम लई तैयार हाँ, पेश होण वास्ते नहीं। साध संगत जी फिर घमसान दा युद्ध होया, एक एक सिंह बाहर निकलता रहा, ते फिर पांच पांच सिंह बाहर निकलते रहे। ये युद्ध लड़दियां जदों दुपहर हो गया, दुपहर होण तक बड़े जिहड़े मुगल फौज के सैनापति वो भी बड़े युद्ध के खिडारी सन, बड़े सूरबीर योधे सन, उन्होंने वेख्या कि गढ़ी नूं पौड़ियां ला के अंदर वड़ जाना चाहिए। इतिहास लिखता है कि नार खां जिहड़ा मरेरकोटले का नवाब सी, नार खां इहने पिछले पास्यों छुप के पौड़ी लाई, पौड़ी ला के गढ़ी दे विच चढ़न दा यतन किया, जिवें माड़ा जिहा सिर कंध तो पौड़ी तो उच्चा उठिया, सतगुरु पातशाह जी ने ऐसा एक तीर बख्शिया, ये भवाटरियां खांदा थले डिगया, इहदी मौत हो गई। साध संगत जी फिर ख्वाजा मरदूद जिहनूं ख्वाजा मर्द नां सी जिहदा, सतगुरु ने जफरनामे विच उहदा नाम लिखिया, मरदूद तू मर्दां वाला काम नहीं कीता, वह डरदा कंधे ओले हो गया, कोई सुरमा होर कोई हिम्मत ना कर सकिया गढ़ी वल झाकण दी। जदों भाई खजान सिंह, भाई इस तरह भाई ध्यान सिंह ते दान सिंह, ये तीन सिंह युद्ध लड़ रहे सन, साहिबजादा अजीत सिंह कोले सी महाराज दे, सतगुरु आप जी मोमटी विच सजे हुए सन, ते नाल नाल जिधर दुश्मन का जोर पैंदा तीरां दा मीह वरा रहे सन, ते सतगुरु जी असके जा रहे सन कि आ गुरु के बहादुर देखो किन्नी धर्म की खातर जुल्म नूं नाश करन लई किवें आपा हील के मैदाने युद्ध विच युद्ध लड़ रहे ने, ते नाल शब्द पढ़ रहे सन, गगन दमामा बाजियो परियो निशाने काओ, शब्द पढ़ रहे सन। साहिबजादे ने यह शब्द सुने कलगी धर महाराज दे, जदों भाई खजान सिंह बड़ा योधा बहादुर सी शहीद हो गया,
पर बहुत सारी फौज दे आहू ला दिते, लोथां ते लोथां चला दित्तियां। फिर साहिबजादा अजीत सिंह कलगीधर पातशाह दे सन्मुख होया, पिता जी हुण मैनू आग्या बख्शो, मेरा युद्ध भी जिवें खजान सिंह दा युद्ध देखिया है, मेरा युद्ध भी देखियो, मैं भी आप जी दे युद्ध सिखाई हुई युद्ध नीति मुताबक युद्ध दे जोर दिखाउणे चाहुंदा हां। पता है कि 10 लाख वैरियां दे विच पुत्तर नूं भेजना वापस नहीं आ सकता, पता है इस गल का ज्ञान है, साहिबजादा अजीत सिंह नूं भी ज्ञान है, पर क्या शाबाश पुत्तर, जे मैं आवाज मार के तैनूं कहिंदा कि अजीत सिंह तू जाना हुण ते ओ गल नहीं सी बणनी, पर हुण तू अपनी मर्जी दे नाल समां मंगिया है ते तैनूं शाबाश दिंदे आ ते तैनूं हुण मैदाने युद्ध विच जूझना चाहीदा। इत्थे भाई मोहकम सिंह जिहड़ा पंजा प्यारियां विचों सी, भाई धर्म सिंह ने कलगीधर पातशाह नूं बेनती कीती, महाराज इउं ना करो, साहिबजादे नूं युद्ध विच ना भेजो। सतगुरु पातशाह जी ने वीरस विच कहा, भाई धर्म सिंह जी तुहाडा ते साहिब अजीत सिंह दा फर्क है कोई? जिहो जिहा मेरा ये पुत्र है तुसीं भी मेरे पुत्र हो, ये फर्क ना पाओ। फिर लाजवाब कर दिते ते फिर भाई मोहकम सिंह ने तैयारी की कि मैं साहिबजादा अजीत सिंह नाल जावांगा। दूसरे पासे सूबा सरहंद वजीद खां ने ते बेनती ध्यान नाल सुनन वाली है, 7 जरनैल तैयार किए कि असी उन्होंने नाल 5-5 हज़ार की फौज सी कि तुसीं गड़ी नूं घेरा पा के सणमुख होके जूझ के इन्हीं सारी फौज नूं खत्म कर दिओ। वो 7 जरनैल किहड़े सन? एक सी हदायत खान, ना सुनियो तुसीं, आपां वी नाम रख लैंदे, छोटे छोटे नाम रख लैंदे आ, शंटी आ, बंटी आ, ना वेखियो ना किहो जिहे सी, ते कलगीधर पातशाह जिहड़े अपने पुत्र भेजे उन्हां दे नाम ही सुन लिओ। यह सी हजात खान, यह सी इसमाइल खान, असमान खान, जहान खान, इस तरह पूरे खान, खलील खान, ये 7 बंदे जरनैल चुन के सतगुरु पातशाह जी ने फौजा, वाहिगुरु वजीद खान ने फौजा समेत भेजे, तो जेडे सतगुरु जी ने साहबजादा अजीत सिंह दे नाल तैयार किए वह भी 7 चुने महाराज ने। 7 वो किहड़े सी? भाई मोहकम सिंह जिहड़ा पंजां प्यारियां दे विच पहला शीश दान कर चुका सी, भाई मोहकम सिंह, भाई ईसर सिंह, भाई लाल सिंह, भाई नंद सिंह, भाई केसर सिंह, भाई देवा सिंह, भाई कीर्ति सिंह, 7 सिंह सी। 8वां सी साहिबजादा अजीत सिंह। साध संगत हुण 8 बंदियां दी तुसीं जदों गिणती करोगे 10 लाख नाल ते इक दे ऐसे 1.25 लाख आएगा, 1.25 लाख। महाराज ने जिहड़े वचन कहे सी, सतगुरु ने जो वचन कहे सी कि 1.25 लाख लड़ावांगा, जदों मैं वचन कहे सी ना ते बहुत सारे सोचते सी चढ़दी जवानी है गुरु की, ये जज्बाती गल्लां ने 1.25 लाख नूं किवें लड़ा देणगे। तां ही अज निहंग सिंह फौजां कल्ले नूं कहिंदे मैं 1.25 लाख बंदा आ रहा भाई, अज तुहाडे घरे रात कट्टूंगा, ये बोले ने उदों बने, पर सतगुरु पातशाह जी ने 1.25 लाख नाल एक लड़ाया। इन्हां 8 सिंघां ने 1.25 पहर युद्ध लड़िया, 1.25 पहर युद्ध, ऐसी तेग वाही साहिबजादा अजीत सिंह ने लोथां ते लोथां चढ़ा दित्तियां। दसदे ने पर नजर मार के वेखो, एक पुत्र शहीद हो गया, दूसरा सामने खड़ा है, ते सतगुरु पातशाह जी मुस्कुरा के कहिंदे ने तेरा कद भावें छोटा है, उम्र भावें छोटी है, पर मैं तू भाई मान सिंह होना दा सिखाया होया गतके बाजी नेजे बाजी दा माहर है, तू भी युद्ध विच चंगे जोर दिखाएगा ते तैनू भी मैदाने युद्ध विच जूझना चाहीदा, शाबाश पुत्र। इहनू 5 सिंह दित्ते नाल महाराज ने, ते पिछले पैर जदों इह गढ़ी विचों निकले दुश्मन जाणदे सन, क्योंकि इस इलाके दे सन बहुत सारे वजीद खान दे अहलकार कि इह गुरु साहिब दा दूसरा साहिबजादा है, ऐसा घमसान का युद्ध लड़िया, कमाला कर दित्तियां। कवि संतोख सिंह ने बड़े जिक्र किए ने, युद्ध के ज्ञानी ज्ञान सिंह जी ने बड़े जिक्र किए ने, भाई वीर सिंह जी ने बड़े, ऐसा युद्ध होया कि जो जालम फौज सी, दुश्मन फौज सी,
ਇਹ ਦਿਨ ਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਸਮਝ ਲੱਗ ਪਏ ਜਿਹੜੇ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਮੁੱਠ ਭਰ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਈਏ ਤਾਂ ਗੜੀ ਪੂਰ ਦੇਾਂਗੇ ਪਰ ਐਸੇ ਦੰਦ ਖੱਟੇ ਕੀ ਲੜਿਆ ਪੰਜਾਂ ਸਾਥੀਆਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦਿਨ ਛਿਪਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕਟਾ ਕੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਜਕਾਰੇ ਬੁਲਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਸਨਮੁਖ ਹੋ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਲਵਾ ਲਈ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਹੈ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜਾਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਪਰ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੁੱਧ ਲੜਨਾ ਹੈ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਸਨ ਪਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਲਹਾਰ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਨਮੁਖ ਦੇਖਿਆ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਯੁੱਧ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਨਹੀਂ ਮਨ ਬਣਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਕਿਹਾ ਸਿੰਘੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਜਾਏਗਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਨਾ ਪੇਸ਼ਾ ਦਾ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਜਿੱਤ ਸੀ ਰਹੋ ਵਿਚਾਰ ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਯੁੱਧ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਆਓ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਹਾੜੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਪਨਾਹ ਦੇਵੇਗਾ ਸਣ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਪੀੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਵੱਡੇ ਨਾਮ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਡੋਲ ਗਿਆ ਗੰਗਾ ਡੋਲ ਗਿਆ ਬਾਹਰ ਢੰਡੋਰਾ ਪਿੱਟਿਆ ਤੇ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪਾਸ ਵੀ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਮੋਹਰਾਂ ਨੇ ਖੁਰਜੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਧਨ ਮੇਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੌਲਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਚੋਰ ਆ ਗਿਆ ਚੋਰ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਸੀ ਕਿਤੇ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਾਤਾ ਕਿਤੇ ਐਵੇਂ ਸੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ 26 ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ ਸੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ 26 ਸਾਲ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਨੂੰ 26 ਸਾਲ ਕਦੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਦੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੇਵਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਤਪੱਸਿਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਤਰ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਉਹ ਮਾਂ ਕਿਤੇ ਬੇਖਬਰ ਸੀ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਤੋਂ ਕਿਹਾ ਗੰਗਿਆ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਨਮਕ ਖਾਧਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਧਨ ਚਾਹੀਦਾ ਲੈ ਲਾ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਲੈ ਲਾ ਪਰ ਛੋਰ ਨਾ ਮਚਾ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾ ਲੈ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਬਾਗੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪਨਾਹ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਨਾਲੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲੱਗਣ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨੂੰ ਮਰਿੰਡੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਮਰਿੰਡੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਆਏ ਦਰੋਗਾ ਆਇਆ ਗੱਡਾ ਜੋੜ ਕੇ ਲਿਆਏ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਿੱਧਰ ਚੱਲੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤਰ ਜਾਣਾ ਕਿੱਧਰ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਮਾਤਾ ਸਾਡਾ ਕਸੂਰ ਕੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰਸਤੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਲਤਾੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਨਿਯਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਕੂਮਤ ਦੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਸਿਆਰੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਕੂਮਤ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੀ ਇਹ ਨੀਤੀ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀ ਆਈ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਨੀਤੀ ਵਾਪਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਸਿਆਰੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰਹੋ ਵਿਚਾਰ ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਮਾਤਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਇੱਕੇ ਬਾਟੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਨੂੰ ਖੰਡੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾ ਕੇ ਬਰਾਬਰਤਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਣ ਦਾ ਫਲਸਫਾ ਸਮਝਾਇਆ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪੁੱਤਰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਉਹਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਫਿਰ ਸਰਹੰਦ ਲਿਆ ਕੇ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਸ਼ਾਰਟਕੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਲਿਆ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੀ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਰਾਤ ਪਈ ਮਾਤਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਨੇ ਉਸ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਦੀ ਕੋਈ ਤਾਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਵਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਨਿੱਘ ਦਿੱਤਾ ਰਹਿ ਰਸ ਦਾ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕੀਤਾ ਤੇ ਵੱਡੇ ਪਿਤਾਮਾ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣਾਇਆ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਪੁੱਤਰੋ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਹੈ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਦਾ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ
एक धर्म की दूसरे धर्म की खातर धर्म नूं बचाउण की खातर शहादत दे दित्ती। अज अपने धर्म ते आण बणी है, अपना धर्म परपक्ता दे नाल निभाउणा है। ते बच्चे भावें छोटे सन पर जिन्हां नूं जन्म तों लैके सिखिया ही इह सी, उन्हां ने बड़े चाह दे नाल कहा, तोतली आवाज विच कहा कि माता तू फिक्र ना करी, जिड्डे वड्डे मर्जी परचे पै जाण, ये तेरे पोतरे वेखी 100 बटा 100 नंबर लैके तेरे सामने आउणगे। साध संग जी ये गल्लां छोटियां नहीं सन, सौंगे बच्चे दादी मां की छाती नाल लगे सौंगे, थके हुए दिन चढ़िया, दो सिपाही आए कहते माता तैयार करो बच्चा नूं लैके जाना है। की गल भाई किथे ले जाना है, सुबह वजीद खान की कचहरी लगी, अदालत लगी, उत्थे लैके जाना। बच्चों का कसूर की है, इन्होंने कोई चोरी की, कोई कतल किया, कोई गुनाह किया, सानू समझाओ। कहते माता जी असीं ते हुक्म दे बद्धे हाँ, जो कुछ वापरन वाला तुहानू भी पता है, सानू भी पता है, असीं ते सिर्फ लिजा के कचहरी च पेश करना है, इस करके साडी ड्यूटी है। माता ने बच्चे तैयार किए, साहबजादियां नूं लैके चलिया है, वो बड़े चा दे नाल उसे तरह शिंगारे हुए ने, नीले बाने पहने हुए ने, तिलेदार जुत्तियां पाईआं हुई, कमर की कसे किए हुए ने, कलगियां सजिया हुई ने, ते बड़े रोब दे नाल जा रहे ने, जाके कचहरी विच पेश किया। अज सूबा कह रहा कि इन्हां ते कोई तशद्दुद नहीं करना, छोटे छोटे बच्चे आ लालच देंगे मन जाएंगे, क्या कि बचियो तुहानू फौजां दे जरनैल बनावांगे नूं खड़ाउणे कि उह जिहे जिहो जिहे बच्चिआं दी आदत। कहिंदे इह युद्ध दे विच ही पले ने, इह तीर अंदाजी सिखदिआं ही पले ने, घोड़ सवारी सिखदिआं पले ने, इहनां नूं इही लालच देईए, लालच दित्ता तुहानू फौजां दे जरनैल बनावांगे, सूबिआं दीआं लड़कीआं नाल तुहाडे निकाह कर देंगे, तुहाडी दुनिया च जय जयकार होवेगी। क्या नहीं, असीं कलगीधर पातशाह दे पुत्तर हाँ, ते असी अपने धर्म के पक्के हाँ, तुसी साडे दादा गुरु तेग बहादुर साहब नूं परखिया है, तुसी मती दास नूं परखिया, तुसी सती राम नूं परखिया, जिन्नियां मर्जी परखां होर कर लिओ, इसे तरह के बचन बलास करदिआं छामा पै गईआं। ते फिर कह दिता बच्चिओ दादी मां दे नाल सलाह कर लिओ, तुहानूं जिंदगी चाहीदी है कि तुहानूं मौत चाहीदी है। जिंदगी बड़ी चावां वाली होवेगी, जिंदगी बड़ी बादशाह वाली होगी, शहजाद्या वाली होगी, ये सारी विचार कर लियो। चले गए वापस, दौड़े ने पौड़ियां चढ़ते ने, दूसरे तो दूसरा पहला माता नूं जाके दसा, जिवें स्कूल चो बच्चा फर्स्ट नंबर लैके आउंदा ना, ते आपदी मां कोल दौड़ के जफ्फी पाउंदा है कि माता आ मेरा पेपर देख, मैं बड़े नंबर लैके आया। इस तरह जो जाके साहबजादे ने कहा, माता जी आप जी की कृपा नाल, आप जी की सिक्ख्या मुताबक असी मूंह तोड़ जवाब दिते ने, आ देख साडी सारी कहानी सुन, सारी विथ्या दसी, अद्धी कहानी एक दसदा, दूसरा उन विचों टोक के दसदा है कि मैं ना पिछे रह जावां। माता बड़ी खुश हो, बहुत प्रसन्न होई, कोई ऐसी दादी मां होवेगी जिन्हों पता है कि जिहड़ी सिक्ख्या मैं दे रही हाँ ये इन्हां नूं शहादत पहुंचाएगी। पर माता प्रसन्नता दे नाल कंड थापड़ रही है, पुत्रो कल नूं भी तुसीं जाणा है, इस तो वड्डे ते सख्त परचे पै सकते ने, माता फिक्र ना करी। अगला दिन चढ़िया, फिर कचहरी जा रहे ने, अज एक नवी व्यौत बनाई गई, जिथे कचहरी लगी है उस दरबार का दरवाजा बंद है, सिर्फ खिड़की खुली है, कि इस खिड़की विचों जो नीवी पा के साहबजादे कचहरी विच अदालत विच पेश होणगे, दरबार विच पेश होणगे, फिर अल्लाहू दे नारे ला देंगे, ताड़ियां मारांगे, कह देवे गुरु कलगी धर पातशाह के पुत्र झुक गए ने। पर वह सब जानते सन, एक दम ठहर गए। साहबजादा फतेह सिंह कहता है, जुझार सिंह बाबा जोरावर सिंह वीर मेरी गल सुन, आ एक चाल है, बिल्कुल नीवी पा के नहीं लंघना, साडी धौण इत्थे नहीं झुक सकती, सानू जो सिक्ख्या दित्ती गई पिता ने ਇਹ ਧੌਣ ਝੁੱਕ ਗਈ, ਸਿਰਫ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਦੇ ਵੀ ਧੌਣ ਨਹੀਂ ਝੁੱਕ ਸਕਦੀ। ਫਿਰ ਵੀਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਕਰਨਾ ਇਹ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲਣਗੇ, ਇਹਦੇ ਦੋ ਕਾਰਨ ਹੋਣਗੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਤਿੱਲੇਦਾਰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨੋਕਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ ਵਜੀਦ ਨੂੰ
कि तेरिया दित्तियां होईयां बहुत सारिया खिलतां नूं असीं जुत्ती दी नोक ते ठकराउणे आ। जुत्ती दा तला दिखावांगे, जुत्ती दा तला दिखावांगे कि आ जुत्तियां दे तले तेरे सिर विच वज्जण वाले ने, आपे समझ आवेगा। ते फिर जदों कचहरी दे सन्मुख होए, इह नाल दे सिपाही कहिंदे सी कि कचहरी लगी है, झुक के सलाम करियो, सूबा खुश हो जाएगा, वजीद खां की प्रसन्नता तुहाडी जिंदगी बदल देवेगी। ते साहिबजादे कह रहे ने कि जोरावर सिंह तू मेरे वल झाकी, मैं तेरे वल झाकांगा, दोनों हाथ जोड़ी मैं भी जोड़ांगा, तू मेरे सामने झुकी मैं भी तेरे सामने झुकांगा, ते कलगीधर पातशाह की फतेह बुलावांगे, आप गज के बुलावांगे फतेह। दोनों सन्मुख होए, गज के कहा वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सत्ती कपड़ी अग लग गई सूबे दी, कहिंदा ये तुहाडे पिता का दरबार नहीं, ये सूबे की कचहरी है, की करदे हो। यह गल्लां चल रही सन, ते इसे वक्त मरेलकोट का नवाब मुहम्मद खान शेरगुल वो खड़ा होया, हुणे झाकदे ने, इहदा सका भरा सी नार खां, ते साध संगत खिजर खां इहदा भतीजा सी, जिहड़ा साहिबजादा अजीत सिंह नाल युद्ध करदिआं मारिया गया सी, ते जिहड़ा नार खां कलगीधर पातशाह दे तीर दे नाल मारिया गया सी। जदों खड़ा होया कहिण लगा सूबा साहिब इहनां बच्चिआं दा कसूर की है, ते सूबा सरहंद कहिंदा है मुहम्मद शेरगुल शाह तू मरेलकोट दा नवाब है, जरा अपने वल ध्यान मार, तेरा सका भरा इन्हां दे पिता ने मारिया है, तेरा भतीजा इन्हां दे पुत्रां ने मारिया, ते तू हुण बुजदली दिखाउणा है। कहिंदा बिल्कुल नहीं, देखो जिन्ना मेरा परिवार सरहंद दे युद्ध विच गया, चमकौर दे युद्ध विच गया, शहादतां पा गया, पर तू तेरे वड्डे वड्डे जरनैल गुरु कलगीधर महाराज दे सन्मुख नहीं होए, तुसी युद्ध दे कैर हो। जदों ये गल्लां सुनियां शर्मिंदा तां होया, पर आकड़ सी, उस आकड़ नाल कहा तू बह जा आराम नाल, दस की कहना चाहुणा है, छड दईए इहनां नूं। कहिंदा मैं नहीं कहिंदा, कुरान शरीफ ही कहिंदी है कि इन्ने छोटे बच्चियां नूं कतल नहीं किया जा सकता, यह कुरान शरीफ का उपदेश है। तुसी इस्लाम की लंघना कर रहे हैं, इस्लाम की शरीयत की लंघना कर रहे हो, तुसी ये काम ना करो। इसे वजीदा थोड़ा जिहा टंबर गया भी गल ते ठीक है, मौके नूं ताड़दिआं सुचा नंद उठिया, कहिंदा सूबा साहब सप्पां दे पुत्तर सपोलिए हुंदे ने, जमदियां सूलां दे मूंह तिखे हुंदे ने, वेखी कितें खता ना खा जाई, इन्हां नूं छड्डिआं ते पुछो इन्हां नूं। जदों पुछिआ सुचा नंद ने, कहिण लगा बच्चो जे तुहानूं छड्ड दिओ की करोगे, कहिंदे असीं अपने भरावां दी तलाश करांगे, उन्हां नूं लभांगे, खिंडियां पुड़ियां नूं इकत्तर करांगे, ते जुल्म दा नाश करके तुहाडे ते चढ़ाई करके आवांगे, तुहानूं मुकाबला करके मार मुकावांगे। कहिंदा सुन लिया, इह इन्हां दा कीता है। साध संगत जी फिर बड़े रोह भरियां गल्लां होईयां, ते अखीर सारा दिन एक दो गल्लां चलदियां रहियां, क्या कि हुण की होवे, काजी नूं दिओ फतवा, काजी नूं हुक्म दिओ कि फतवा देवे। काजी कौन सी? जज। ते जज कौन सी? जिहड़ा उहनां दा खासम खास बंदा उहनूं जज बनाया, हुकूमतां एवें करदियां ने, किते सुप्रीम कोर्ट दा अज वी सहारा लै लैणगे। सुप्रीम कोर्ट दे जज कौन ने? उहनां दे अपने ही बंदे ने। उत्थे वी जिहड़ा काजी सी उहनां दा खास बंदा सी, काजी साहब फतवा दिओ, सुनाओ हुक्म की होना चाहीदा, ते उहने फतवा सुनाया, इहने हुकूमत दे नवाब दी तुहीन कीती है, इहनां बच्चिआं ने इन्हां ने कबोल बोल बोले ने, इन्हां नूं जौंदियां नूं नीयां विच चिण देना चाहीदा। ते सूबा पुछदा भी कौन चिणेगा? उत्थे नीवियां पै गईं, कोई चिण वास्ते तैयार नहीं। ते फिर जलाद सद्दे, जवाब जलाद भी सिर ना चुकण, फिर दो जलाद सी जिन्हां दा इसे कचहरी दे विच मुकदमा चलदा सी, कतल दे मुकदमे सन। कहिंदे जे तुसीं साडे मुकदमे बरी कर दिओ तां असीं नीयां विच चिणांगे इहनूं। ते उदों पता है साहिबजादा जोरावर सिंह कहिंदा फतेह सिंह आपां विहुणा लाड़ी मौत नूं, ते विचोला तां चाहीदा ही सी ना। देखो अकाल पुरख ने मेहर कीती, विचोले भी दो मिल गए, दो जलाद
ਵਿਚੋਲਗੀ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਹੈਰਾਨ ਸਨ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਡਰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਗਾ ਚਲੇ ਜਾਓ ਜਾਓ ਦਾਦੀ ਮਾਂ ਨਾਲ, ਅੱਜ ਦੀ ਅੰਤਮ ਰਾਤ ਵੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆਓ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸਲਾਹ ਕਰ ਲਿਓ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਫਿਰ ਗਏ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਵਿੱਚ, ਦਾਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਬੜੇ ਚਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦੱਸੀਆਂ, ਸਾਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਦਾਦੀ ਬੜੀ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਈ, ਪਰ ਮਾਤਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਨੀਆਂ 'ਚ ਚਿਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਮਾਤਾ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੀ, ਅੰਦਰੋਂ ਮਾਤਾ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਕਹਿਰ ਝੁੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਤੁਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਮਨ ਹੀ ਮਨ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ ਹੈ, ਪਰ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਡੋਲ ਰੱਖੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਪੁੱਤਰੋ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਮਹਾਨ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਗੌਣਾ ਬੱਚੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਤਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ? ਕਹਿੰਦੇ ਕੱਲ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਖਿੜਕੀ ਖੁੱਲ ਜਾਵੇਗੀ ਜਿਹੜੀ ਖਿੜਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਦਾ ਪਿਤਾਮਾ ਹੈ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ, ਉਸ ਖਿੜਕੀ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਾਦਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਜਾ ਬੈਠੋਗੇ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਮਹਾਨ ਸਿੱਖਿਆ ਕੋਈ ਮਾਂ ਦੇ ਸਕਦੀ? ਸਵੇਰ ਚੜਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਾਂਦਿਆਂ ਸਾਰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਦਾਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਕੁੱਝ? ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਮਝਾਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਸਮਝਾਇਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡੋ, ਏ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਛੋਟੀਆਂ ਨੇ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਲੰਮੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਤੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਛੋਟਾ ਸੀ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵਜੀਦ ਖਾਂ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦੇਵੇ ਨਾ ਤੂੰ, ਵੀ ਨਾ ਤੂੰ ਮਰੇਗਾ ਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਮਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦੇ ਵੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਮਰਦੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆਂ? ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਮਰਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੋਰ 10 ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ, 20ਆਂ ਨੂੰ, 30ਆਂ ਨੂੰ, 100 ਸਾਲ ਨੂੰ ਮਰਾਂਗੇ ਹੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਿਫਰ ਹੋਰ ਵੀ ਲਾ ਦੇਣ, ਅੱਜ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ, 70 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵੀ ਜਿਉਂ ਲਈਏ, ਉਹ ਤਰਕਾਰ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਅਣਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਬੁਜ਼ਦਲਾਂ ਤੇ ਕੈਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਵੀ ਤਰਕਾਰ ਯੋਗ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ। ਸੂਬਾ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਤਾਂ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਤਾਰਨੇ ਹੀ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਰੂਹ ਜਿਸਮ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕੱਪੜੇ ਬਦਲ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਧਰਮ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੀ ਦੱਸਦਾ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਦਾਦਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਰੂਹ ਕੱਪੜੇ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਹਿ ਬਾਰਕ ਨਹਿ ਜੋਬਣਾ ਨਹਿ ਬਿਰਦੀ ਕਿਸ ਬੰਦ, ਉਹ ਬੇਰਾ ਨਾ ਬੂਝਿਆ ਜੋ ਆਏ ਪਰ ਜਾਂ ਫੰਦ। ਕਹਿੰਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਕੇ ਮਰਨਾ, ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਰਖਰੂ ਹੋ ਕੇ 7-8 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਝੋਰਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਤੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਕੀਤੇ ਪਾਪ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਲ ਭੁਗਤਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਖਾਲਸਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਆਏਗਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨੀਹਾਂ ਵਿੱਚ ਚਿਣ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਡਿੱਗੇ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਸੱਤ, ਜਦੋਂ ਕੰਧਿਆਂ ਤੱਕ ਕੰਧ ਗਈ ਤੇ ਉਦੋਂ ਕੰਧ ਡਿੱਗ ਪਈ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪਏ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਬਾਹਰੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੇ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਕੀਮਤੀ ਖੂਨ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਉਸ ਵਜੀਦ ਖਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਝਾੜੂ ਤਾਂ ਕੀ ਮਾਰਨਾ। ਤੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਲੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਕਈ ਲੱਖ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਸਿੱਖ ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ, ਸ਼ਾਮਾਂ ਪੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਡਾ ਆ ਮਸਤਕ ਇਹਨਾਂ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਧੰਨ ਹੋ ਜਾਈਏ, ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟਿਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਅਣਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੁਜ਼ਦਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਫਰਕ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜੋ ਕਿਹਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ, 7-8 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਥੇ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਥਾਪੜਾ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਾਂ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਜਿਹਨੇ ਇੱਧਰੋਂ ਸੰਢੌਰਾ ਬਨੋੜ ਆਦਿ ਦੇ ਕਿਲੇ ਫਤਿਹ ਕੀਤੇ, ਅਖੀਰ ਚੱਪੜਚਿੜੀ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਛੱਪੜ ਸੀ,
ते बहुत वड्डी दरख्तां दी झिड़ी सी। ये असल में छप्पड़ ते झड़ी दो गल्लां जुड़ के छप्पड़ झिड़ी बन गया हौली हौली। ये छप्पड़ झिड़ी दे मैदान विच पहुंचे, इत्थे गुरु के खालसे ने मता पकाया कि आपां चुप चपीते चढ़ाई नहीं करनी, वजीद खां नूं चिट्ठी लिखो। बंदा सिंह ने चिट्ठी लिखी, वजीद खां कलगीधर पातशाह दा खालसा तेरे ते चढ़ाई करन वाला है, तेरी सरहंद दी इट नैट खड़का देवेगा, तू याद रखी, तेरे कीते हुए जुल्म दा फल भुगतावांगे। वजीद खां नूं ओह दिन याद आए जिहड़े जफरनामे दे विच कलगीधर पातशाह ने लिखे सी औरंगजेब नूं कि औरंगजेब ठीक है, तू 7 ते 9 साल दे मेरे पुत्रां नूं शहीद कर दिता, तू भुखण भाणे 40 सिंघां ते 10 लख फौजां भेजियां पर उहदे वी सन्मुख हो के युद्ध नहीं लड़ सके, तुसीं कुरान दीआं कसमां खा के मुकर गए, तुसीं निमक हराणी बणे, धर्म नहीं पगा चुके, तरकार आ तुहाडी जिंदगी नूं, पर याद रखियो तुसीं मेरे 4 पुत्रां नूं ते खत्म कर लिया पर रहिंदी दुनिया तक मेरे खालसा पुत्र नूं खत्म नहीं कर सकोगे। ते फिर ये दिन याद आए सूबे नूं कि मैं ते जित दे झंडे चलाउंदा सी, मैं तां हले मुबारकां लैंदा नहीं थक्किया ते खालसा चढ़ के भी आ गया, अपनियां फौजां तैयार कीतियां। साध संगत जी, बाबा बंदा सिंह बहादुर, बाबा दीप सिंह जी, बाबा गुरबख्श सिंह जी, इहो जिहे योधे सी विच जे इत्थे 6500 सिखां दा साध संगत जी जंग दे विच शहादतां होईआं फतेहगढ़ साहिब, ते फिर मुगलिया फौज दा सफाया करके इस वजीद खां नूं फड़िया, कतल कीता, इहनूं वैड़कियां दे मगर पंजालियां पा के बन्न के सारी सरहंद दे विच तू तू के गेड़े दित्ते, सरहंद दी इट नैट खड़का दित्ती। ते फिर पता लगा सी इत्थे जदों जित दे झंडे चला के खालसा राज कायम कर दिता सी, बाबा विनोद सिंह नूं पहला बादशाह थापिया बाबा बंदा सिंह बहादुर ने, जिन्हें हिंदुस्तान दे विच मजारे सन, हिंद जिहड़ी उदों हिंदुरले पासे सी, जिन्हें मजारे सी खेती करदे सी सब नूं मालक बना दिता कि तुसीं मजारे नहीं, अज तो ये खेतियां तुहाडे नाम ते रजिस्टर होणगियां, छिक्का अपना चलाया। उदों तों आपां जिन्हें जिमीदार हां जमीन दे काश्तकार मालक बने, आपां जिहड़ी अपनी मलकीयत खोहण वास्ते हुकूमत तुरियां ना, ये बाबा बंदा सिंह बहादुर दी देण है जिन्हां ने आपां नूं मालक बनाया सी। साध संगत जी, इहो जिहे दिहाड़े जो शहादतां दे भरे होए ने, यह खालसा पंथ का इतिहास है। अज तुसीं लखां दी गिणती विच जिहड़े भी बॉर्डर ते जाओ, भावें उह यूपी वाले पासे होवे, भावें उह बठिंडे वाले पासे होवे, आ होवे बड़ी शांति दे नाल, बड़ी मर्यादा दे नाल, किसान जथेबंदियां दे आगूआं दे कहने दे विच बड़े तुसीं निडर बैठे हो। गुरु खालसा नूं जिवें महाराज सच्चे पातशाह ने कामयाबियां बख्शियां ने ना, गुरु नानक साहब ने तुहानूं फतेह बख्शनी है। इहदे इहदे विच कोई शक नहीं, जदों असीं जिवें जिवें दिन बीतदे ने, हुकूमतां मीटिंगां करदियां ने साडे आगूआं नाल, ते सानूं इक प्रसन्नता हुंदी, कहिंदे जी तुसीं इन्ने बंदे ना आओ, तुसीं ते 31-32 तों वध आ जांदे हो, कहिंदे भी कोई भार पैंदा है तुहानूं, कोई रोकदा है फैसला करन तों, कहिंदे नहीं जी तुसीं 2 जां 3 बंदे आ जाओ, पाड़न दी नीति देखो। इत्थे मैनूं संत बाबा जरनैल सिंह खालसा जी दे बचन याद आउंदे ने, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਕਿ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ, ਸੁਣਾਓ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਜ 31 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ 31ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ, ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈਏ, ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਵੀ ਕੀ ਆ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਓ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਈਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਜੋ ਗਰਾਊਂਡ ਲੈਵਲ ਤੇ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇ, ਤੇਰੇ ਚਾਪਲੂਸ ਤਾਂ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਵੇਂ ਸੁੱਚਾਨੰਦ ਵਰਗੇ ਸੀਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਵਜੀਦ ਖਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੋਰਨ ਵਾਲੇ ਬਥੇਰੇ ਚਾਪਲੂਸ ਸਲਾਹਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਛੱਡ ਦੇ, ਤੂੰ ਆ ਕੇ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ, ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਖੇਤੀ ਦਾ ਕਿੱਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਭਾਰਤ ਭਰ ਦੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਾਰੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਸਾਰੇ ਵਪਾਰ ਦਾ ਧੁਰਾ ਹੈ, ਖੇਤੀ ਨਾ ਰਹੀ ਤਾਂ ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਧੁਰਾ ਟੁੱਟ ਜਾਵੇਗਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੈਨੂੰ
बिना देरी कीत्या जां तां कहो कि तोड़ फोड़ कर दिते कोई नुकसान कर दिता है। जो कहने के जेड़ा जेड़े तुसीं बिल बनाए है ये खेती लई खतरा है ये किसानी लई खतरा होर तां कुछ नहीं कहिंदे ते लोक राज कहदा है लोक राज हुंदा की है जिहड़ा लोकां दी राय दे नाल राज होवे। लोक सड़कां ते पए ने बजुर्ग मतावां पईआं ने ठंड विच ते देश दा राजा कहिंदा जो मैं करता उही ठीक है ये लोक राज है। नहीं भाई असीं ते फिर इत्थे ये बचन दोहराउणा चाहुंदे आ हकीकत नूं समझ के जल्दी तो जल्दी जिन्ना यह फैसला कर लेगा उन्ना ही तेरे भी भले विच है ते देश की अमन शांति दे भी भले विच है देश दे भाईचारे विच भी भले विच है। आ देख किस तरह का भाईचारा बनया कदे बनया दुनिया जिहो जिहा इत्थे हर वर्ग के लोग हिंदू सिख मुसलमान ईसाई जिन्हां कोल खेती भी नहीं सानू कल एक मास्टर मिलिया कहिंदा जी मेरे कोल तां कोई जमीन नहीं है ते नाल दा मास्टर कहिंदा जमीन नहीं जमीर ता है ना जिन्हां लोकां कोल जमीन नहीं पर जागदियां जमीरां वाले इन्हां किसान जथेबंदियां दे आगूआं नाल इस संघर्ष दे विच दीवार बन के खड़े ने। इस करके कल्ला किसान नहीं अज तां समुचा देश तैनू एक वंगार पाउंदा है कि तू सच्चाई नूं समझ के जिन्नी जल्दी फैसला कर लेगा इन्हें बहुत लखां दे करोड़ां दे इकट्ठां विचों कई बार इहो जिहा कुछ होर गुजरदा है जिहड़ा फिर सामना औखा हो जाता। इस वास्ते उस स्थितियां आने तो पहला पहला तुहानू इह तुरंत फैसला कर देना चाहिए है। रातां नूं इह 31 बंदे सौंदे नहीं रातां नूं ट्रालियां 'च जा जा के जिहड़े जाम लग जांदे आ उहनां विच जा जा के समझाउंदे ने कि वीरो आपां शांतमई रहना है रस्ता नहीं रोकना किसी तरह की रुकावट ना हो खलबली ना मचे इहो जिहे गीत ना गाओ भंगड़े ना पाओ तुसीं इत्थे नशियां दा भी सेवन ना करो। आपां इत्थे कोई पिकनिक मनाउण आए हां आपां तां इक सत्याग्रह दे विच आए हां इहनूं गंभीरता ना लाओ और जिन्ना मर्जी लंबा चल जाए साध संगत देश दीआं और विदेशां दीआं संगतां। कल ही मैनूं कनेडा तों फोन आया कहिंदे सिंह साहब जी असीं वैसे तां 2 तरीक तों इत्थे मैडिकल कैंप लाया होया है पर साडे वल्लों जिहड़ी खालसा सेवा सोसायटी टोरंटो दी है कहिंदे किसान जथेबंदियां नूं कहो कि सानूं जो मर्जी सेवा ला दिओ तां इत्थे नहीं साध संगत तों तां 7000 मील दूर बैठे ने उन्हां दी हमदर्दी किवें जुड़ गई इह तां इक ने मैनूं कहा ना बाकी आ शरेआम तुहाडे कोले साधू महात्मा संप्रदावां सिंघ सभावां वड्डियां वड्डियां होर सेवा चैरिटियां साडे कोल बैठियां ने क्यों जुड़ गईआं क्योंकि किसान भगत हुंदा भगत रब दा इहदी कमाई विच कोई मिलावट नहीं कोई हेरा फेरी नहीं दसा नौ दी किरत करनी है वह भी पोह माघ दीआं रातां विच सप्पां दीआं सिरियां मिध के फिर किरत करनी है। इन्हां दी कमाई किन्नी ते सच्ची सुची है जो महाराज ने नारा दिता नाम जपो किरत करो कौन पुकारिया उहनूं किसान पुकारिया किसान। इस वास्ते इहदी भगती विच गुरु नानक वरत रिहा है तुसीं वेख रहे हो कि इन्ने वड्डे इकट्ठां विच इस स्टेज तों कदे इह ऐलान होया है कि फलाने थां ते गड्डी पासे करो फलाने थां ते जाम लग गया इह सारा कुछ कौन कर रिहा है इह धन गुरु नानक साहिब सच्चे पातशाह आप कर रहे ने। इस करके यह अगवाई भी गुरु साहब की है तुहानूं इत्थे एक दिन की छाला मद्दी भी ना किते लंगर की तोट आउणी है ना तुहानूं संगतां की तोट आउणी है। आ फतेहगढ़ साहब का मेला हले अज लंघ रहा है पर संगतां की वापसी सैकड़ियां की गिनती विच ट्रालियां जिहड़ियां है वापस आ रही है 1000 ट्राली कल यूपी तो आई ट्रैक्टर ट्राली होर बसा कारा तो बेअंती सन कितने रोकांगे निकाफले नूं। साध संगत जी इस करके मैं फिर दोबारा यह बेनती करके फतेह बुलाउणा है कि हकीकत नूं समझ के जल्दी तो जल्दी यह फैसला काले कानून वापस लैण दा तुरंत करके शांति दे नाल इस माहौल नूं शांत कर देना चाहीदा है। यही देश दे हित विच होवेगा यही किसानां दे हित विच होवेगा। अज दुनिया दीआं नज़रां इस संघर्ष नूं कह रहीआं है कि ये किसान जिन्हां नूं अनपढ़ कहिंदे सी कहिंदे सी ये किसान एक इहोजिहा अंदोलन विखा रहे ने जिहड़ा दुनिया नूं राह दिखावै दुनिया नूं मार्गदर्शक दिखा रहा है। इस वास्ते तुसीं ये मता समझो
कि असी बार्डर ते बैठे थे की करते हैं, कई नौजवान कह देंगे सिंह साहब की करते हैं, मैं क्या तुम ये ना समझो की करते हैं, तुम युद्ध के बैठे हो डटे रहो, तुम एक संघर्ष में बैठे हो सेवा करो, एक दूजे ने भाईचारा बना के रखो, और इन्हों जो आगू आप कत्ती चुने इन्हों के हुक्म चलो, इन्हों के नाल कंधे ना कंधा बना के चलो, जी इतों लाउसमेंट होंगी सुनो उन नभाओ, ये ही अपनी जित है, अपनी एकता ही वड्डी शक्ति है, ये शक्ति तुहानू जित दीआं दलीजां ते लैके जाएगी। इन्हां कुछ कहिंदा होया मैं खिमां दा जाचक है सारे ही प्रबंधकां दा, दास तह दिल धन्नवाद करदा है जिहड़े बड़ी सियाणप दे नाल अडोलता दे नाल दूर दृष्टि दे नाल सारा संघर्ष भी चला रहे ने, स्टेज भी चला रहे ने, ते संगतां भी उसे तरह दिल खोल के सहयोग दे रही है, सब संगतां दा सब संप्रदावां दा साधु महात्मा दा सेवा चैरिटियां दा जत्थेबंदियां दा जिथे जिथे भी सेवा कर रहे हैं, पता ही नहीं सानू तक किन्नी सेवा कर रहे हैं, तुसी कंबलां दी कर रहे हैं कि टॉयलेटां दी कर रहे हैं, तुसी टूथब्रश दे रहे हो कि तुसी सूट लिया रहे, पता ही नहीं किन्ने किस्म की सेवा है, समुचे रूप से तुहाडा सब दा धन्नवाद है। धन गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह दी तुहाडी सेवा नूं भी ते तुहाडी कमाई नूं भी सफलियां करन ते आपां नूं जित दीआं खुशियां बख्शन। सरबत संगत गज के फतेह बुलाओ, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी।